हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं पावरफुल 250 वाट मिनी इलेक्ट्रिक किट की अनबॉक्सिंग। आप इसका बॉक्स देख सकते हैं, बॉक्स किस तरह से है। और अभी दोस्तों मैं आपको बॉक्स ओपन करके दिखाता हूं कि बॉक्स के अंदर हमें किट के साथ क्या क्या वेरियस उसके पार्ट्स मिलते हैं, क्या क्या उसकी वेरियस यूनिट मिलती हैं। और सारी किट के पार्ट्स को आपस में असेंबल करके मैं आपको उसको चला कर भी दिखाऊँगा। तो आप इसका बॉक्स देख सकते हैं किस तरह से इसका बॉक्स है, जो कि फुली टेप है। अभी मैं आप इसको ओपन कर रहा हूँ। और दोस्तों ये जो किट है वो 250 वाट की पीएमडीसी मोटर है, 250 वाट और 24 वोल्ट से चलने वाली मिनी इलेक्ट्रिक किट, जो कि बच्चों की ट्राई साइकिल में या फिर छोटी वाली साइकिल में लगा के इसको यूज़ किया जाता है। ये देख ले दोस्तों, ये इसकी मेन यूनिट है, जो कि 250 वाट 24 वोल्ट से चलने वाली मोटर है। ये इसके दोनों हाथ की हैंड ग्रिप, कंट्रोलर और इलेक्ट्रॉनिक ब्रेक। बाकी बॉक्स के अंदर कुछ नहीं है। इसको भी ओपन करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये दोस्तों इसके साथ इलेक्ट्रिक ब्रेक्स आते हैं। जैसे ही हम ब्रेक को अप्लाई करते हैं तो ऑटोमेटिक कंट्रोलर को सिग्नल पहुंचता है कि ब्रेक अप्लाई हुआ। जो मोटर का पावर है वो कट ऑफ हो जाता है। इससे मोटर जलने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। यहाँ से हमारे नॉर्मल ब्रेक लगेंगे और ये एक वायर जाता है जो कि ऑटोमेटिक कट ऑफ का सिग्नल भेजता है हमारे कंट्रोलर को। इससे मोटर की जलने के चांसेस कम रहते हैं और मोटर की लाइफ ज़्यादा चलती है। ये देखिए, तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों कंट्रोलर में वेरियस सॉकेट्स हैं जो कि इसके हिसाब से लगेंगे। इसके ऊपर एक लिखा होता है कि किसका कौन सा सॉकेट है, कौन सा एक्सीलरेटर का है, कौन सा ब्रेक का, चार्जिंग का है या फिर मोटर का। ये देखिए, इसके ऊपर ब्रेक लिखे हुए हैं। तो ब्रेक के दो रहते हैं, ये दोनों हैंड के, राइट एंड लेफ्ट। ये कंट्रोलर रहता है जो कि 250 वाट और 24 वोल्ट से चलता है। अभी मैं आपको सारे इसके वेरियस पार्ट्स दिखा देता हूँ। ये दोस्तों मेन यूनिट है, मोटर है। ये इसके साथ ये वायर लेंथ आता है जो काफ़ी सफिशिएंट आता है। तो आप इसको काट के भी छोटा कर सकते हैं। ये जो सॉकेट आगे पीछे कहीं भी अटैच कर सकते हैं। ये देखिए वायर की लेंथ। साइकिल की किट है बच्चों वाली, और इसको हम किसी भी तरह का स्केटबोर्ड बनाने में या फिर कोई भी मल्टीपर्पज़ या फिर कुछ भी नई चीज़ बनाने में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और 250 वाट की है और 24 वोल्ट से चलती है। आप इसके अंदर जो हमारी बाइक की बैटरी रहती है उनको भी आप दो कनेक्ट कर सकते हैं। ये दोस्तों दोनों हैंड ग्रिप हैं जो कि हैंडल पे लगते हैं। हमारे हैंडल बार रहता है जो एक तरफ तो दोस्तों नॉर्मल रहता है, आप देख सकते हैं। दूसरी तरफ जो हमारा राइट हैंड का रहता है उसमें वायर अटैच रहता है, जो कि एक्सीलेटर वायर की तरह काम करता है। ये देखिए, इसमें इस तरह से बार हैंडल लग जाता है, यहाँ से टाइट हो जाता है। और इसमें ऑटोमेटिक स्प्रिंग रहती है, ये मैग्नेट से चलता है। इसके अंदर एक मैग्नेट और सेंसर लगा रहता है, जो कि इसको घुमाने पे जिस तरह से हमारा एक्सीलेटर काम करता है उसी तरह से ये भी काम करता है। और कंट्रोलर के अंदर इसका सॉकेट कनेक्ट होता है। ये देखिए यहाँ पर, इसी से कंट्रोलर को सिग्नल जाता है कि एक्सीलेटर स्पीड को कितना ज़्यादा जो है वो दिया जा रहा है। उसी से हमारी मोटर घूमती है। और मोटर के अंदर दोस्तों सिर्फ दो वायर रहते हैं, पॉजिटिव एंड नेगेटिव। और मोटर के ऊपर आप क्या लिखा है वो देख लें, 24 वोल्ट एंड 250 वाट। ये इसका दोस्तों देख लें, यहाँ पर व्हील रहता है जिसमें चेन चढ़ती है। ये साइकिल की चेन इसमें लग जाती है। और ये देखिए दोस्तों, इसको कंट्रोलर के साथ इस तरह से अटैच किया जाता है। तो पूरा सॉकेट टू सॉकेट का काम रहता है। अभी मैं आपको सारे कनेक्शन इसके जोड़ के और इसको चला के दिखाता हूँ। और ये वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें। और इसी तरह की दोस्तों मैंने काफ़ी तरह की इलेक्ट्रॉनिक किट की अनबॉक्सिंग की है, तो आप उनकी अनबॉक्सिंग भी देख सकते हैं, जैसे कि 750 वाट या फिर और कुछ। यहाँ पर दोस्तों मैं 12-12 वोल्ट की दो बैटरी को आपस में कनेक्ट करूँगा तो 24 वोल्ट जो है वो बन जाएगा। ये हमारी बाइक की नॉर्मल बैटरी है 7 एम्पियर की, और 12-12 वोल्ट इनका आउटपुट है। तो 12-12 को जब हम सीरीज़ में कनेक्ट करते हैं तो वो 24 हो जाता है। अब यहाँ से हम 24 वोल्ट को ले सकते हैं। यहाँ पर एक हम ब्लैक नेगेटिव में देंगे और रेड वाला पॉजिटिव में देंगे। तो यहाँ से हमारा 24 वोल्ट का पावर जनरेट होगा और इसी से हम इस मोटर को चला सकेंगे। हम नॉर्मली इलेक्ट्रिक बैटरी जो आती है ई बाइक के लिए, लिथियम आयन, उनका भी यूज़ कर सकते हैं। वो थोड़ी सी कॉस्टली पड़ती है। और अगर हम कोई नॉर्मल किट का यूज़ करते हैं तो उसमें तो ये बैटरी परफेक्ट रहती है, जो हमारी बाइक की ओल्ड बैटरी रहती है या फिर न्यू रहती हैं। अब यहाँ पर ये घूमेगा, मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से काम करता है। तो ये देखिए दोस्तों, पावर और टॉर्क बहुत ज़्यादा है इसका।
आरपीएम इसका बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया पावर के साथ इसके रोटेशन आते हैं। और जो इसका वेट आता है, मतलब जो इसका लोड कैपेसिटी है, कितना वजन ये खींच सकता है एक इंसान को या 2 इंसान को, तो उस हिसाब से इसका वेट केजी में नापा जाता है कि कितना केजी ये वेट कैरी करता है। लगभग 65 केजी ये कैरी करता है। और ये काफ़ी पावरफुल मिनी इलेक्ट्रिक मोटर है जो कि बच्चों की ट्राई साइकिल में या फिर मिनी साइकिल में यूज़ होती है। इसका हम कुछ मल्टीपर्पज़ यूज़ भी कर सकते हैं, जैसे कि कोई इलेक्ट्रॉनिक स्केट बोर्ड बनाने में या फिर और कुछ में। तो पावरफुल 250 वाट की मिनी इलेक्ट्रिक किट की मैंने अनबॉक्सिंग बताई, आपको चला के बताई। ये वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक शेयर कर दें, और इसी तरह की अनबॉक्सिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मोटर को एक्सीलेटर के अकॉर्डिंग कंट्रोल किया जाता है, मैं आपको यहाँ पर कंट्रोल करके दिखा रहा हूँ, चला के दिखा रहा हूँ। और जो इसका इलेक्ट्रॉनिक ब्रेक रहता है उसका क्या यूज़ रहता है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। मान लीजिए हमारी मोटर चल रही है, हमने ब्रेक अप्लाई किए तो ऑटोमेटिक मोटर बंद हो जाएगी, ये देखिए। और जैसे हम छोड़ेंगे तो जो भी एक्सीलेटर हमारा होगा, जितना स्पीड के साथ उसको खिंचा होगा, उतना स्पीड वापस मोटर पकड़ लेगी। तो ये खास बात रहती है इलेक्ट्रॉनिक ब्रेक की। ऑटो कट ऑफ वो देते हैं, कंट्रोलर का यही काम रहता है कि सारा कुछ कंट्रोल करके पावर का एक अल्टरनेटिव सप्लाई मोटर में दे। और जैसे ही हम ब्रेक को छोड़ते हैं तो जो भी एक्सीलेटर हमारा खिंचा है उसी तरह से मोटर घूमने लगती है। प्योर कॉपर की बाइंडिंग हमें इस मोटर के अंदर मिलती है। और इस मोटर को परचेस करना चाहते हैं या फिर पूरी किट परचेस करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। आप सिर्फ इस मोटर को परचेस करके भी डायरेक्ट बैटरी से चला सकते हैं, नहीं तो पूरा सेट चाहिए है आपको कंट्रोलर के साथ तो उसको भी आप लगा सकते हैं। तो ये सारे पार्ट्स रहते हैं, ये मोटर, ये इलेक्ट्रॉनिक ब्रेक्स जो कि राइट एंड लेफ्ट के, ये देखिए हैंड ग्रिप रहती है इसके अंदर दोनों, राइट लेफ्ट एक्सीलेटर थ्रॉटल्स एंड कंट्रोलर। तो ये 4 यूनिट आती हैं।